with delicious reviews पर if you want to keep eyes on. So please subscribe करते वक्त press the bell icon. अब तक मेरे के ड्रामा रिव्यूज देखकर आप समझ ही चुके होंगे कि फैंटेसी, साई-फाई, टाइम ट्रैवल, साइकोलॉजिकल थ्रिलर्स इस टाइप के ड्रामास के लिए आई हैव सॉफ्ट स्पॉट बिकॉज रियलिटी में तो हम वैसे भी मास्क लगाए घूम रहे हैं. अन्योंग, आज भी एक ऐसे ही के ड्रामा की बात होगी जो हिडन एंड अंडररेटेड जेम है. बहुत सारे के ड्रामा फैंस ने भी शायद न देखा हो ये ड्रामा एंड दैट इज शिकागो टाइपराइटर. मुझे नाम बड़ा इंटरेस्टिंग लगा इसलिए मैंने देखना स्टार्ट किया, बट विद एवरी एपिसोड आई फाउंड इट मोर एंड मोर एंगेजिंग एंड इंटरेस्टिंग. इट्स अ स्टोरी ऑफ रीइंकार्नेशन. मेरे करण अर्जुन आंटी प्लीज, अभी नहीं प्लीज. मुंह से रीइंकार्नेशन वर्ड फूटने की देरी होती है कि ये आ जाती है. सो स्टोरी है 3 फ्रेंड्स की जो 1930s एंड प्रेजेंट डे के बीच चलती रहती है. जापानीज ऑक्यूपाइड कोरिया, ये वाला पीरियड बहुत अनटच्ड है इनके ड्रामास में. कुछ मूवीज में आपको एंटरटेनिंग फॉर्म में दिख जाएगा बट ड्रामास में रेयर ही है. एंड लव, फ्रेंडशिप, फाइट फॉर फ्रीडम, ये सब का हार्ट वार्मिंग रिजल्ट है शिकागो टाइपराइटर, जिसमें बाकी कैरेक्टर्स की तरह टाइपराइटर भी सिर्फ एक ऑब्जेक्ट न होते हुए एक कैरेक्टर है. प्रेजेंट डे की स्टोरी में है एक फेमस राइटर जो राइटर्स ब्लॉक से सफर कर रहा है एंड वो कुछ अच्छा लिख नहीं पा रहा है. लोग तेरे पे हंसेंगे कि तुमने तो क्या प्लान बनाया था, तुमसे हुआ नहीं. उसके पास किसी तरह एक टाइपराइटर पहुंच जाता है विद घोस्ट राइटर. यस, ही इज लिटरली घोस्ट राइटर जो इस राइटर की हेल्प करता है उसके राइटर्स ब्लॉक को ओवरकम करने में. ये लड़की है जो इस राइटर की बहुत बड़ी फैन है एंड कुछ इंसिडेंट्स की वजह से ये तीनों साथ आ जाते हैं. बट नाउ आई विल से माय फेवरेट लाइन जो मैं ऑलमोस्ट हर तीसरे रिव्यू में कहती हूँ एंड दैट इज, इन तीनों की लाइफ ना एक दूसरे से जुड़ी हुई है. राइटर एंड उसकी इस फैन का रीइंकार्नेशन हुआ है और ये थर्ड फ्रेंड उन्हें ढूंढते हुए 1930s से प्रेजेंट में आ गया है. जापानीज ऑक्यूपाइड कोरिया के टाइम ये तीनों फ्रेंड्स जोसन यूथ अलायंस ग्रुप का हिस्सा होते हैं. दिस गर्ल वाज वन ऑफ देयर बेस्ट स्निपर्स. ही वाज ग्रुप लीडर एंड राइटर एंड ये घोस्ट राइटर क्लब का ओनर होता है जो असल में इन फ्रीडम फाइटर्स का हेडक्वार्टर होता है. इनकी सारी सीक्रेट मीटिंग्स, प्लानिंग्स वहीं होती हैं. पर्सनली मुझे प्रेजेंट डे से ज्यादा इंटरेस्टिंग प्लॉट 1930s वाला लगा. सेटअप, कॉस्ट्यूम्स, देयर लुक्स, वाओ, सच में ऐसे लगता है कि आप कोई नॉवेल रीड कर रहे हो. सो 1930s में जो कहानी अधूरी रह गई थी वही कंप्लीट करवाने ये घोस्ट राइटर प्रेजेंट डे में पहुंच जाता है और इस राइटर को कन्विंस करता है कि वो बुक कंप्लीट करे. ये दोनों मेन लीड्स को अपने पिछले जन्म का कुछ भी याद नहीं होता बट कुछ फ्लैशबैक मेमोरीज और ड्रीम्स में उन्हें अपनी पिछली लाइफ के इंसिडेंट्स का पता चलता जाता है एंड स्लोली तीनों मिलकर अपने पास्ट की मिस्ट्री को सॉल्व करते हैं एंड बुक कंप्लीट करते हैं. अब कैरेक्टर्स की बात करते हैं. URN इज जीनियस. नो मैटर वो कौन सा कैरेक्टर प्ले कर रहा है, यू कैन गारंटी अ फ्लॉलेस परफॉर्मेंस. 30s का लीडर हो या प्रेजेंट डे का एरोगेंट राइटर हो, दोनों कैरेक्टर्स ब्यूटीफुली पोर्ट्रे किए हैं. ये सारी सेल्फ डिस्कवरी में वो जेन्युइनली अच्छा राइटर एंड अच्छा इंसान बन जाता है. एंड 30s वाले लुक में तो ही इज लुकिंग डैम हैंडसम. किम सुजुंग के कैरेक्टर से मैं पर्सनली कनेक्ट नहीं कर पाई. काफी लोगों को उनकी एक्टिंग अच्छी लगी बट पूरे ड्रामा में आई वाज थिंकिंग यार कोई और एक्ट्रेस होती ना तो ये रोल और ज्यादा एनहांस हो सकता था. बट एज अ स्निपर बड़ी कूल लगी है. एंड आई डोंट नो ड्रामा के हर मेल कैरेक्टर का यही क्यों क्रश होती है यार. मतलब अच्छी खासी स्टोरी में इस क्लीशे की जरूरत नहीं थी वैसे तो. गो क्योंग प्यो इज एक्चुअली रियल हीरो ऑफ दिस ड्रामा बिकॉज वही दोनों एरास की कॉमन लिंक है. बाकी दोनों को तो अपनी पिछली लाइफ का कुछ याद नहीं होता, एक यही होता है एंड इसके लिए ये दोनों अब भी वही पुराने फ्रेंड्स होते हैं. सो वो जिस तरह इन दोनों को प्यार से देखता है, इस एरोगेंट राइटर की डांट को भी सीरियसली नहीं लेता है, इस ड्रामे का क्यूटेस्ट कैरेक्टर है ये. लव, फ्रेंडशिप, रिग्रेट एंड अपने फ्रेंड्स से किए गए प्रॉमिस को पूरा करने की जिद, ये सारे इमोशंस को ब्रिलियंटली पोर्ट्रे किया है क्योंग प्यो ने. मोर देन लीड पेयर का रोमांस, आई लाइक देयर ब्रोमांस. की ड्रामास में वैसे भी ब्रोमांस काफी डोमिनेट कर रहा है एंड स्पेशली इसमें दोनों की केमिस्ट्री हिलेरियसली अमेजिंग है. देयर लव हेट रिलेशनशिप इज फन टू वॉच बिकॉज जिनहो सेजू को लिटरली एक पपी की तरह हर जगह
का फॉलो कर रहा होता है। सपोर्टिंग कास्ट ने भी अपना पार्ट बड़ी ईमानदारी से प्ले किया है। OSTs ड्रामा की टोन एंड स्क्रिप्ट के साथ ब्यूटीफुली मर्ज होती हैं। कई जगहों पर यू में फील स्टोरी अनइवन है या एक ही एपिसोड में काफी कुछ चल रहा है जो कंफ्यूजिंग भी है। प्रेजेंट एंड पास्ट में स्टोरी जंप कर रही है जिसकी वजह से आप पीसेस जोड़ नहीं पा रहे हो। स्टिल आई वुड डेफिनेटली रेकमेंड दिस ड्रामा। सह लेंगे थोड़ा सा Because it's worth watching, especially if you love history and books, because this drama revolves around writers and books. Pen is mightier than sword. आपकी राइटिंग रिवॉल्यूशन ला सकती है, यही बेसिक आइडिया है इस ड्रामे का। So go and watch this really cool hidden gem, Chicago typewriter. Hey, that's all for now. Don't fight, just write for your rights. Don't just like, but subscribe for my rights. Waiting! Annyeong!